मेरा नाम है खुशबू गुप्ता और मेरा यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं काढ़ा। काढ़ा कैसे बनाते हैं, चलिए हम जो है इंडक्शन को ऑन करते हैं। इंडक्शन मेरा ऑन हो चुका है। ये 2 कप पानी है, आप देख सकते हैं। ये काढ़ा बनाने के लिए 2 कप पानी है। पानी में हम थोड़ी चाय पत्ती डालेंगे। देखिए दोस्तों, हमने जो है 1 चम्मच चीनी डाल रहे हैं। थोड़ा मुझे चीनी कम लग रहा है, 1 चम्मच और चीनी डालेंगे। 2 चम्मच हमने चीनी डाला है। इसमें हम डालेंगे जो है अजवाइन, आप देख सकते हैं 1 चम्मच अजवाइन है। अजवाइन को डालेंगे। देख सकते हैं दोस्तों, ये जो है मेरा इलायची है 2 पीस, 4 से 5 जो है लवंग है, 4 से 5 काली मिर्च है, 1 टुकड़ा अदरक है, आप देख सकते हैं। इसको हम जो है कूट लेते हैं। खलबट्टर में हम सबको तीनों को कूट लेते हैं। जो है सब तैयार हो चुका है। इलायची, लवंग, काली मिर्च, अदरक, ये मेरा जो है तैयार हो चुका है, हम कूट लिए हैं। इसे जो है देखिए दोस्तों, मेरा चाय खौल रही है। देखिए दोस्तों, 1 चम्मच जो है हम देसी घी डालेंगे इसमें। 1 चम्मच और हम डालते हैं, 2 चम्मच जो है देसी घी डाले हैं। अब इसे जो है हमारे धीमी आंच पर इसको पका रहे हैं काढ़े को। ये धीमा पकेगा दोस्तों। ये गला जब खराब रहता है, गला बैठा रहता है, आवाज़ नहीं निकलती है। इसमें जो है आप 1 कप सुबह 1 कप शाम को आप पी सकते हैं। तो मेरा काढ़ा बहुत अच्छे से खौल रही है। अब ये मेरा काढ़ा जो है पक चुका है दोस्तों। मेरा जो है चाय पक चुका है। अब हम जो है इंडक्शन को ऑफ कर देते हैं। मेरा इंडक्शन बंद हो चुका है। अब हम दोस्तों जो है इस कप में हम छान लेते हैं, आप देख सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये तो जो है 10 मिनट में मेरा काढ़ा तैयार हो चुका है। 2 कप